लूज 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 बस लूज लूज बस रिलैक्स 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 बस लूज लूज बस बस अभी सारा प्रॉब्लम अभी क्या अभी ठीक होगा बस क्या हुआ? अब सांस लीजिए आप छोड़िए इसके बाद देखिए बस अब सांस लीजिए सांस जा रहा है एक और बस अब सांस लीजिए यहाँ खड़ा हो जाइए इसके बाद देखिए एक लंबा सांस करिए छोड़िए बस एकदम रिलैक्स रखेंगे आप एकदम हाथ नीचे बस बस लूज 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 बस एकदम रिलैक्स लूज लूज बस अब सांस लीजिए सांस का प्रॉब्लम है अभी वो लग रहा है थोड़ा सीना अभी लग रहा है थोड़ा सा ऐसा करती है जस्ट टर्न होगी बैक ऐसे करना है ये लॉक करेंगे बस बैठना चाहिए सो जाना है सो जाना चलना नहीं है बस छोड़ेंगे बस। अब सांस लीजिए ठीक है हाँ एक दो बार और मिलेंगे प्रॉब्लम सारा खत्म लग रहा है बैग उठाए हुए थे बैग रख दिए अभी ठीक है ना हाँ